हेलो फ्रेंड्स, तो मैं हूं सत्यम प्रजापति और आज मैं आपको बताने वाला हूं जो मिस्टर मिको बहुत सारे साउंड इफेक्ट को यूज़ करते हैं वो कहां से लाते हैं। तो उन सभी का राज मैं आज खोलने वाला हूं इस वीडियो में। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर आप भी एक यूट्यूबर हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। पहले हम यहाँ पे देखते हैं कि ये जो मिस्टर मिको इस वीडियो में वॉइस इफेक्ट को यूज़ किया है वो कहाँ से लाता है। तो आप लोगों को दोस्तों कुछ नहीं करना है, बस आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप वहां से जाकर डाउनलोड कर सकते हो। अगर आपको वीडियो बनाने में किसी प्रकार की दिक्कत आती है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, मैं उसका आपको सोल्यूशन दे दूंगा। आई होप कि दोस्तों आपको मिस्टर मिको का बैकग्राउंड म्यूजिक का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया, आप लोगों ने डाउनलोड कर लिया होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। आज के लिए जय हिंद, जय भारत।